नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों। सरकारी अलर्ट जेबी सर चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आप लोगों को मैं कोड ट्रेडर से रिलेटेड कुछ जानकारी मिली है, उसके बारे में आप लोगों के बीच आप लोगों को बताने वाला हूँ। कोड ट्रेडर में जो भी लोग फार्म भरे हैं, जो भी स्टूडेंट लोग फार्म भरे हैं, मैं उनको कुछ टाइपिंग के बारे में बताने वाला हूँ, जो आप लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी होने वाला है। तो आप इस वीडियो में बने रहें, बिना स्किप के इस वीडियो को पूरी देखें, क्योंकि जब पूरी देखेंगे तभी समझ में आएगा। स्किप करने से आप लोग कुछ जानकारियाँ आपसे छूट सकती है, क्योंकि ये वीडियो लेने के बाद ये जानकारी मिली है कि मैं आप लोगों के बीच इसे रखना चाहता हूँ। कुछ ही जानकारी है, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी है। तो आप इस वीडियो में बने रहें, बिना समय गवाए ही मैं अपना मेन पॉइंट पर ले चलता हूँ। तो जी हाँ, मैं बात करना चाहता हूँ जो लोग कोड ट्रेडर में फॉर्म भरे हैं, उनके लिए इंग्लिश की टाइपिंग के लिए तो कोई बात नहीं है कि इंग्लिश की टाइपिंग के बारे में हर कोई जानता है। फिर भी मैं बता देता हूँ कि इंग्लिश की टाइपिंग आपको जो इंग्लिश की टाइपिंग लिया जाएगा, उसमें आपको 40 की स्पीड होनी चाहिए, और उसमें एक्यूरेसी का जो परसेंटेज है वो 5% आपको छूट दिया गया है। मतलब 95 का एक्यूरेसी आपको रखना होगा। 95 से अगर नीचे आती है तो आप लोग का रिजल्ट उसमें नहीं हो पाएगा। मैं बता देता हूं कि जो 95 की एक्यूरेसी का मतलब होता है 5%, जो आप लोगों को 1 मिनट में 40 वर्ड लिखने के लिए होता है। ठीक है, तो 1 मिनट में 40 वर्ड के बाद अगर आप गलती करते हैं तो वो आपका माइनस हो जाता है। जैसे स्पेस आप डालते हैं या फिर बैक बटन यूज कर लेते हैं, उससे भी आप लोगों को गलती में ही गिना जाता है। तो आप लोग ध्यान रखें कि टाइपिंग देते समय जो टाइपिंग स्टार्ट हो जाती है, उसके बाद बैक बटन का स्पेस यूज नहीं करना है, गलती नहीं मारना है। गलती मारेंगे तो आप लोगों का परसेंटेज एक्यूरेसी का रेस कमता जाएगा। तो जैसे ही आप लोग 5% से ज़्यादा कर देंगे तो आपका मेरिट में नाम नहीं आ सकता है। इसलिए आप लोग को मेरे तरफ से बहुत ही गुजारिश है कि आप लोग के पास अभी बहुत समय है कि आप टाइपिंग पर ध्यान दें और टाइपिंग इतना स्पीड कर लें कि आपको वहाँ प्रॉब्लम ना हो। फॉर्म एग्ज़ाम देने में आपको किसी भी तरह का कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। इंग्लिश की बातें तो हो गई, जहाँ तक मैं हिंदी की बात कर लेता हूँ तो हिंदी में बहुत सारी कन्फ्यूजन है कि हिंदी में जो बहुत तरह के फ़ॉन्ट होते हैं, आखिर उस कौन से फ़ॉन्ट पर एग्ज़ाम लिया जाएगा। अधिकतर लोग, जैसे हम लोग हैं, वो अधिकतर लोग कृतिदेव के फ़ॉन्ट पर ही सीखा करते हैं और कृतिदेव के फ़ॉन्ट पर ही एग्ज़ाम देना चाहते हैं। एग्ज़ाम भी कहीं कहीं होता भी है, लेकिन कहीं कहीं पर रहता है। जैसे कि मंगल फ़ॉन्ट जो होता है, मंगल फ़ॉन्ट में ही उसका रिमिंगटल गेल होता है, उसी पे एग्ज़ाम लिया जाता है। तो एक रिमिंगटल गेल और मंगल फ़ॉन्ट दोनों एक ही है, लेकिन कृतिदेव वो अलग है, लेकिन ज़्यादा अलग नहीं है, कुछ ही अलग है। जैसे कृतिदेव में क्या होता है कि हम लोग जो भी अक्षर लिखते हैं वो ABCD फर्स्ट रो, सेकेंड रो और थर्ड रो, ये सब सेम होते हैं। लेकिन जो नंबरिंग वाला जो रो होता है, सबसे ऊपर वाला जो नंबर वाला रो में से जो बनाया जाता है हम लोग को, जो कृति देव से होती है, वो चेंज रहती है। मंगल फ़ॉन्ट में रिमिटल गेल जो होता है, उसमें वो वाला रो का कुछ कुछ अक्षर जो होता है वो चेंज रहता है। जैसे हम लोग ट्रक लिखेंगे तो उसमें हम लोग शॉर्ट की का उपयोग कर देते हैं, लेकिन उसमें जो है कृतिदेव में शॉर्ट की का उपयोग किया जाता है और मंगल फ़ॉन्ट में उसे बनाया जाता है। तो नंबर वाला रो से बनाया जाता है। ये सिर्फ यही चेंज होता है, लेकिन आप लोग को ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं है, क्योंकि आप लोग के पास अभी बहुत समय है। अभी एडमिट कार्ड का समय नहीं आया है। एडमिट कार्ड आने में भी अभी बहुत समय लग सकते हैं, क्योंकि अभी एक महीना तो लग ही जाएगा। अभी भी किसी तरह का कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है कि मैं आपको बता दूं कि एडमिट कार्ड के लिए बहुत सारे मैसेज आते हैं कि सर एडमिट कार्ड के बारे में बताइए, कब आने वाला है, कब एग्ज़ाम होगा। तो आप लोग परेशान नहीं हो, परीक्षा ली जाएगी, लेकिन अभी प्रोसेस जारी है, इतना जल्दी नहीं हो पाएगी। हालांकि होगी, लेकिन ये महीना बाद ही कोई नोटिफिकेशन आने की आशा है। ठीक है, तो तब तक नोटिफिकेशन नहीं आती है, तब तक आप लोग का एग्ज़ाम नहीं होता है या एडमिट कार्ड जारी नहीं किया, जब तक आप लोग के पास समय है कि टाइपिंग में ध्यान देते रहें। अगर कृतिदेव पर आप करते हैं तो कृतिदेव अगर आपके पास 40 का स्पीड है, तो हिंदी में आप लोग को कोड ट्रेडर का जो पोस्ट है उसमें 30 का ही स्पीड मांगा गया है हिंदी के लिए। ठीक है, तो 40 का स्पीड अगर जो आप यहाँ बना लेते हैं, तो आप कृतिदेव पर 40 का स्पीड बना लेते हैं। कम से कम आपको एक बात बता देता हूँ कि कृतिदेव पर आप दिन भर में 2 बार मारिए या 3 बार मारिए, और उसके साथ में जब टाइम मिले तो मंगल पर भी 1-2 बार
ऊपर वाला रो को याद करने का कोशिश करिए, क्योंकि जब रिमेंटल गेल पर अगर आपकी टाइपिंग ली जाएगी तो आपको कुर्ती दे पर, अगर आपका कुर्ती दे पर एक्सपीरियंस रहा और मंगल फ़ॉन्ट पर आपको टाइपिंग लिया गया, तो ऊपर वाला जो भी अक्षर आपके बीच में जो हाईलाइट किया जाएगा उसमें लिखा जाएगा, वो आपसे नहीं लिखा गया तो आपका तो 10% हिंदी में 10% की छूट है, तो 10% तो आपका ऐसे ही कम जाएगा ना। इसीलिए मैं कहता हूँ कि टाइपिंग तो आपकी अच्छी है, लेकिन रिमेंटल गेल की टाइपिंग कुछ याद कर लें और उस पर भी कुछ रिवाइज करें कि उस वहाँ पे परेशानी ना हो। हालाँकि ऊपर का रो जो है कुछ-कुछ ही वर्ड ना आएँगे, हमेशा थोड़ी ऊपर वाला यूज़ करना है। कुछ-कुछ वर्ड आएँगे, अगर उसी में गलती हो गया तो आप मेरिट में नहीं आ पाएँगे। लेकिन मैं ये नहीं कहता हूँ कि 100% रिमेंटल गेल पर ही होगी या मंगल फ़ॉन्ट पर ही होगी, क्योंकि इसकी कोई नोटिफ़िकेशन या फिर कोई फार्म में नोटिफ़िकेशन जो आती है उसमें लिखा हुआ नहीं है, अनाकृति देव लिखा हुआ है। हालाँकि हाईकोर्ट का जो भी टाइपिंग का एग्ज़ाम होता है या हुआ है, वो सारा ही मंगल फ़ॉन्ट पर रिमेंटल गेल पर लिया गया है। ठीक है? तो मैं आशा कर रहा हूँ कि इसमें भी वही होगा। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप लोग टाइपिंग स्पीड कुर्ती दे पे बना लिए हैं, तो मंगल फ़ॉन्ट पर भी कुछ ना कुछ बना लें। मैं बीच में आप लोग को बता देता हूँ कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कमेंट करना ना भूलें। ठीक है? तो मैं बता रहा था कि मंगल फ़ॉन्ट पर भी कुछ ना कुछ रिवाज करते रहें, कुछ ना कुछ अभ्यास करते रहें कि आपको एग्ज़ाम देने में किसी तरह का कोई परेशानी ना हो। और इसमें जो हिंदी की टाइपिंग है वो 30 की स्पीड आपकी मांगी गई है, तो आप लोग 40-45 की स्पीड बनाएंगे तो वहाँ आपकी 30 की स्पीड 35 की स्पीड आ जाएगी, क्योंकि वहाँ का प्रेशर कुछ अलग होता है, बहुत तरह की प्रॉब्लमें होती है वहाँ जब टाइपिंग स्टार्ट होती है। मैं टाइपिंग दे चुका हूँ, टाइपिंग में पास भी हो चुका हूँ। ठीक है, इसलिए मैं आपको बता देता हूँ कि वहाँ जो टाइपिंग स्टार्ट होती है वहाँ इतना न साउंड होता है टाइपिंग करना कि आप लोग का दिमाग भ्रमित हो जाएगा और दिमाग कहीं और चला जाता है, इसलिए आप लोग टेंशन नहीं। तो मैं बता रहा था कि मैं 2-3 बार टाइपिंग दे चुका हूँ जिसमें मैं पास भी हो चुका हूँ, तो ऐसा कोई बात नहीं है, आप लोग प्रेशर नहीं लें। एकदम नॉर्मल से भी टाइपिंग मारेंगे आप, सोच के ही मारेंगे ना, तो आपको हिंदी की स्पीड 30 आ जाती है और हड़बड़ाहट में आपकी स्पीड गलती होने की वजह से आपकी स्पीड जो है वो कम जाती है, समझ रहे हैं ना। तो जितना घर ही से आप मेरा वीडियो देख लीजिए, देखने के बाद आप कोशिश करिए घर में, तो जी आपकी अगर जो टाइपिंग अच्छी है और आराम से मारते हैं, जैसे आपके पास अभी गलती 10 गो होती है, तो मेरा वीडियो देखने के बाद आप जितना स्पीड मारते हैं उससे थोड़ा सा स्लो कर लीजिए और गलती पर ध्यान दे दीजिएगा, तो आपका स्पीड जो है ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी और गलती कम होगी। क्योंकि आप लोग हड़बड़ा जाते हैं, हड़बड़ाने के बाद गलती हो जाती है, गलती होने के बाद आपका एक्यूरेसी कम जाएगा तो स्पीड कम जाएगी। इसलिए जितना आराम से आप टाइपिंग में आएंगे ना, उतना ही आपकी स्पीड अच्छी होगी। तो आप ज़्यादा प्रेशर नहीं लें, टाइपिंग करते रहें, दोनों पर करें, कुछ ना कुछ उस पर भी करते रहें। अगर आपको मेरा वीडियो से थोड़ा सा भी जानकारी मिली है तो आप अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें, क्यों बन जाए, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ जानकारी मिली है और आपका दोस्त को भी कुछ जानकारी मिल जाएगी, तो हो सकता है कि आपके तरफ से वीडियो शेयर करने के बाद उसे जॉब हो। इसलिए इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मेरा अगला वीडियो आने तक के लिए मैं आपसे बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। बाय।